हेलो सांग मैंने जय जगन्नाथ। आज है मो पोल्ट्री फार्म डे 1। आज 90 दिन पर्यंत मुझे डेली मो पोल्ट्री फार्म वीडियो बनई अपडेट करके देवी। ये देखा आमर केते कौन क्षति होची केते कौन लाभ होची आउ जो भाई माने नुआ भी एते आसापी चाहिए से माने भी शिखिपारे आ से माने भी कमेंट करिकिना किसी ए विषय किसी पचारि पारे। रही जय जगन्नाथ। पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे।